Oh my God. हमारा घर टूट गया। अरे पापा रो मत, हल्क को फोन लगाओ, हल्क से पक्का बनवाओ। किसका फोन आ गया? हेलो। अरे हल्क चाचू, हमारा घर तोड़ दिया किसी ने, आप पक्का बना दो, पापा ने बोला है। हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
बहुत बढ़िया घर बनाया है हल्क ने तो वाकई।